औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम उसामा अहमद है और मैं KPK तरबेला से हूँ। मेरा तकरीबन 6 मंथ से बैक का प्रॉब्लम था और वो जिम में हुआ था और मोबाइल की वजह से मेरे ख्याल में हुआ था। मैं 2-3 जगह से मैंने इलाज किए लेकिन उधर मेरा कोई फ़र्क नहीं आया। फिर मैं इधर आया हूँ फैमिली हॉस्पिटल इस्लामाबाद में। इधर लोकेशन इन्होंने दिया हुआ है, आप वीडियो में नीचे चेक कर सकते हैं। और इधर मुझे बहुत 100% मुझे इस तरह हुआ है कि मैं ठीक हो गया हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। अगर आपको भी कोई प्रॉब्लम हो, बैक का हो, गर्दन का हो, आप इधर आ जाए, चेक कर ले। इधर बग़ैर ऑपरेशन, बग़ैर मेडिसन इलाज होता है।